अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आपके भी फेसबुक स्टोरी में साउंड नहीं आ रही और आप परेशान हैं कि ये साउंड किस तरह से आती है और ये साउंड म्यूट क्यों हो गए। दोस्तों ये मसला आपको क्यों आया है ये भी बताऊंगा और इसका हल क्या है ये भी इस वीडियो में मिलने वाला है। तो वीडियो में एंड तक लाजमी बने रहिएगा। दोस्तों देखें, मैं जब क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ साउंड नहीं आ रहा, तो ये मसला कैसे हल कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपने अपनी फेसबुक की एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ये देखें दोस्तों, आप देख रहे हैं कि आपको कोई भी साउंड नहीं आ रहा, तो ये कैसे इनेबल होता है, तो इसकी सेटिंग क्या है। तो सबसे पहले दोस्तों आपने जाना है सेटिंग्स में। ये सेटिंग्स में आपने जाना है, ये वाला देखें, ये सेटिंग, यहाँ पर आपने क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों ये ऐप्स वाला ऑप्शन आएगा, ऐप्स पर जाना है आपने। ये रही ऐप्स, आपने यहाँ पर आपने क्लिक कर लेना है ऐप्स पर। और उसके बाद ये फेसबुक आएगा, ऊपर ऊपर देखें, मैं फेसबुक ऊपर ऊपर है यहाँ पर, तो यहाँ पर आपने क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों ये फोर्स स्टॉप, ये वाला जो ऑप्शन है ये आपने क्लिक करके इसको ओके कर देना है। उसके बाद दोस्तों फिर आपने स्टोरेज पर क्लिक कर लेना है। स्टोरेज पर क्लिक करके आपने क्लियर कैची कर लेना है, जैसा कि मैं कर रहा हूँ। उसके बाद आपने बैक जाना है। बैक जाकर आपने दोस्तों ये परमिशंस देख रहे हैं, परमिशंस, इस पर आपने क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद देखें दोस्तों, अगर आपके कोई नोटिफिकेशन बंद है, उनके भी आवाज़ नहीं आ रहे, तो नोटिफिकेशंस भी आप खोल सकते हैं। यहाँ क्लिक करें नोटिफिकेशन पर, और ये देखें साउंड, अगर मेरा तो खुला हुआ, अगर आपका बंद है तो यहाँ पर आपने खोल देना है। और दोस्तों आप वापस जाने अपनी फेसबुक की स्टोरी पर की आवाज़ आई या नहीं। तो दोस्तों स्टोरी पर आए हैं, देखते हैं कि आवाज़ आई या नहीं। अगर इसके बावजूद भी दोस्तों आपकी आवाज़ नहीं आती है स्टोरी की, तो एक और भी सेटिंग है, एक और भी सेटिंग आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों अपनी फेसबुक को आपने कर देना है अपडेट। तो यहाँ पर आपने जाना है प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर पर जाकर आपने लिखना है फेसबुक, जैसा कि मैंने FB ये लाइट, ये देखिए दोस्तों मेरी तो फेसबुक जो ना पहले से ही अप टू डेट है। तो आप अगर अपडेट मांग रहे तो अपडेट कर लें, तो भी मसला हल हो जाता है। अगर फिर भी ये मसला हल ना हो दोस्तों, तो आपने अपने वॉल्यूम को चेक कर लेना है कि वॉल्यूम कम होता है, कभी कभी गलती से हो जाता है, वॉल्यूम भी कम हो जाता है, तो वॉल्यूम को भी चेक कर लें। तो ये दो सेटिंग्स है दोस्तों, अगर इनमें से आप कोई भी कर लेते हैं तो इंशाल्लाह आपका मसला हल हो जाएगा। अगर फिर भी ना हुआ तो आप जो है ना अपने फ़ोन के सेटिंग्स में जाकर अप टू डेट देखना है कि कोई अपडेट तो नहीं आई, तो वहाँ भी आपने अपडेट कर देना है। ये कोई भी अपडेट आती है ना, देखिए सिस्टम अपडेट, ये मेरे वहाँ आई हुई है, तो इस पर क्लिक करके आपने इसको सेटिंग को अपडेट कर देना है। कुछ MB जाएगी आपकी, ये डाउनलोड एंड इंस्टॉल लिखा हुआ है, यहाँ पर क्लिक करके आपने अप टू डेट कर लेना है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको दोस्तों ये वीडियो समझ आ गई। इंशाल्लाह आपका मसला हल हो जाएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट लाजमी करें।